What's the video? This is welcome to Ancient Mini Vlogs. So today I am talking about this. This is the HP लैपटॉप. तो इसको बहुत साल मैंने चलाया नहीं, तो देखते हैं एक साल बाद क्या ये चलते हैं नहीं चलते. चलिए सिर्फ इसको खोलते हैं. चलिए पहले लैपटॉप को बाहर करते हैं. बैग से देखिए पूरा धूल जम गया है. और 2 साल से मैंने ये चलाया नहीं. देखिए कैसा है. चलिए इसको ऑन करते हैं एक बार. ऊपर कर, इसे ऊपर कर. ये देखिए पूरा धूल जम गया है. चलिए इसे ऑन कर लेते हैं एक बार. चलिए सारे फैन चालू हो गया लगता है. अब देख ही सकते हैं. ये देखिए ये चालू हो गया. अब ब्राइटनेस बढ़ा दे. क्या हुआ? कोई प्रॉब्लम हो रहा है शायद. बहुत दिन से चलाया नहीं. ये देखिए क्या हुआ यार. क्या हुआ? ठीक है. ये सस्ते वाला जुगाड़ कर रहा है मेरे भाई. चलिए ये देखिए बेड ऑलरेडी खुल गया. ये आप देख सकते हैं. चलिए इसको बैटरी को एक बार फिर से लगा दीजिए. लगा के देखते हैं चालू हो रहे हैं या नहीं. ठीक है. चलो लगा दिया. अब लैपटॉप को ऑन कर लेते हैं एक बार. देखिए शायद खुल जाए अभी. देखिए चालू हो गया पूरा. चलिए देखते हैं. ब्राइटनेस को थोड़ा बढ़ाते हैं. ब्राइटनेस बढ़ाओ. चलिए ब्राइटनेस बढ़ गया. क्विक को थोड़ा अपडेट मारते हैं.